दुनिया कहती है कि लड़कों को प्यार व्यार नहीं होता। अजी मैं बताता हूँ सच क्या है। जब लड़कों को शिद्दत वाला प्यार होता है ना, तो उन्हें उस इंसान के सिवा कुछ नहीं दिखता, ना आज और ना ही 10 साल बाद। उस बंदे के लिए वही चेहरा दुनिया का सबसे हसीन चेहरा हो जाता है। दिल में ढेर सारी इज्जत और प्यार हमेशा बरकरार रहता है। और ना जाने कितने लोगों से मिले, ख्यालों में सिर्फ एक ही चेहरा और उसकी बातें रहती हैं। और उन लड़कियों को अपनी पत्नी की तरह मानते हैं, चाहे सिर्फ एक रिलेशनशिप में क्यों ना हो। एक जेन्युइन लड़का हमेशा तुम्हारी और तुम्हारे जिस्म की इज्जत करेगा और भरोसा दिलाएगा कि वो हमेशा तुम्हारी हिफाजत करेगा। लोग कहते हैं ऐसे लड़के होते ही कहाँ हैं। सच बताऊं, ऐसे लड़के होते हैं। अजी एक बात बताओ, अगर हीरे सबको इतनी आसानी से मिल जाएं तो उनकी अहमियत क्या रह जाएगी।